आइए बाबा जी आइए। बच्चा, जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ तेरी इस जमीन के नीचे राजाओं महाराजाओं के जमाने का बहुत सारा सोना गड़ा है। ये तो बहुत अच्छी बात बताई है बाबा जी, मैं आज ही यहाँ मजदूर लगा देता हूँ खुदाई के लिए। चल बेटा, आप बाबा को जलपान करा दे। चलिए बाबा। लेकिन एक सेकंड, ये लीजिए बाबा जी। वाह बेटा, बेटा थोड़ा सलाद और मिल जाता तो आनंद आ जाता। बाबा है तो सलाद, कहाँ है इसमें? रोटी के नीचे है। हाँ बेटा है तो। भोसड़ी की तो रोटी के नीचे सलाद नहीं दिख रही और वहाँ जमीन के नीचे तो सोना दिख गया। साले ढोंगी बाबा।